वॉल्यूम में देयर इज थ्री फ्लोर्स एडल्ट पीरियडिक एंड नोवेट। तो अभी क्या है कि हमारा जो है ये है एडल्ट प्रोग्राम, ठीक है। ऑल्सो आई हैव गॉट पीरियडिक एंड नोवेट। जब हम एडल्ट में रहेंगे एडल्ट में कर दिया, जब हम पीरियडिक में आ गए पीरियडिक में कर दिया, जब न्यूमेट में आना तो न्यूमेट में आ गए। ये हो गया सर। अब उसके बाद सर जो है ये आपका है प्रेशर कंट्रोल और ये वॉल्यूम। मैक्सिमम हम लोग वॉल्यूम कंट्रोल में वॉल्यूम कंट्रोल चलते हैं। आपका 21 फोर्थ को आ गया। अगर आपका ऑक्सीजन कम नहीं कर रहा है तो वॉल्यूम कम कर रहा है। जैसे अभी आपका जो पूरा पेशेंट आया था जिसमें में कम था, तो हम लोगों को करना था कहाँ, आना था यहाँ, ठीक है। अब ये देखिए सर, ये आपका लंग्स मत कर रहा है पेशेंट के हिसाब से सर, बेड के हिसाब से अपना इसको सेट करना होता है। बाकी तो आपको इसमें माइंड नहीं सीपेट में ट्राई करेंगे। और फिर उसके बाद वेंटिलेटर यूज़ करने के बाद सर फिर हम उसी तरह से आए स्टैंड बाय में हम आ करके आगे 9 वेंटिलेटर ऑफ हो गया सर, है ना। और उसके बाद एक बार वॉल्यूम सपोर्ट में देखे वॉल्यूम सपोर्ट में सर काम करते हैं तो आपका 2 in 1 हो जाएगा सर दोनों। जब सर हम इसमें आते हैं सर, है ना सर, तो ये देखिए तो ये या थोड़ा ये लंग्स जैसे ये कनेक्ट हो जाएगा ना विद द पेशेंट, इट विल जस्ट सिंक्रोनाइज। ठीक है, वॉल्यूम सपोर्ट ठीक है, देख लिया। वॉल्यूम कंट्रोल में अगर मैं रखूं तो कितना वॉल्यूम कंट्रोल में जब हम सर आ जाएंगे, जब हम सर वॉल्यूम कंट्रोल में, तो ये इसको 730 है सर, इसको हम 500 भी कर सकते हैं सर। तो 500 तो ये वॉल्यूम को सेट कर दिया, वॉल्यूम को मैं 500 500 कर दिया। तो 500 कर दिया, 500 के